क्या हाल चाल। मैं उम्मीद करता हूँ सब मस्त होंगे यार। मस्त नहीं है तो मस्त रहा करोगे, तुम्हारा भाई तो मस्त रहता है। जैसे तुम वीडियो देखते हो यार जय मस्त हो जाता हूँ, और लाइक और कर दे करो यार, और ज्यादा मस्त हो जाऊंगा। तुम भी साथ में मस्त यार, तुम भी खुश मैं भी खुश। तो अब मैं तो बहुत सारे लोगों ने यार कमेंट करा था कि भाई हमें आरती एरोप्लेन की अनबॉक्सिंग वीडियो दिखाओ, तो यार मैं लेकर आ चुका हूँ। आरती एरोप्लेन जो है यार काफी ज्यादा यार सस्ता ही होने वाला है, बढ़िया लेकर आया हूँ। और इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग करने वाला है, तो भाई रुक क्यों रहा है और अनबॉक्सिंग देखो। Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.